जय माताजी मित्रों, स्वागत है तमारू आजना एक नवा विडियोनी अंदर। विडियोमां तमे आयसर 380 ट्रेक्टर जोई रह्या छो। आ ट्रेक्टर वेचवानुं छे तो विडियोना अंत सुधी बन्या रहेजो। विडियोने एक लाइक करी देजो। चेनल पर नवा आव्या होय अने हजी सुधी चेनल सब्सक्राइब न करी हो तो अत्यारे ज सब्सक्राइब करी वाळो, तेथी मारा नवा विडियो तमने सौथी पहेला मळता रहे। आयसर 380 ट्रेक्टर तमे जोई रह्या छो, आ वेचवानुं छे। वन ओनर ट्रेक्टर है। मॉडल विशेनी बात करूँ तो 2006 ना मॉडलનું आ ट्रेक्टर है। किंमत जणावुं तो 2 लाख राखेली है, तेमां पण तमने रूबरूमां फेरफार करी आपशे एवुं आ ट्रेक्टरना मालिक जणावे छे। कंपनी कलर है। ट्रेक्टर में कोईपण प्रकारनो फॉल्ट नहीं। कंपनी फिटिंग एंजीन, हाइड्रोलिक, गेर बॉक्स बधुं ज कंपनी फिटिंग, कोई साड़सेड़ करेल नहीं एवुं जणावे छे। टायर कंपनीना छे, आखा टायर है। 50% जेटला तमने टायर जोवा मळशे। तमे विडियोनी अंदर बाकी कंडीशन जोई रह्या छो। साचवेलुं ट्रेक्टर है। ट्रेक्टर में कोईपण प्रकारनो फॉल्ट नहीं। आ आयसर 380 ट्रेक्टर पाणीवाळुं ट्रेक्टर है। बेटरी पण सारी है एवुं आ ट्रेक्टरना मालिक जणावे छे। बाकी तमे विडियोनी अंदर कंडीशन जोई रह्या छो। साचवेलुं ट्रेक्टर है। ट्रेक्टर में कोईपण प्रकारनो फॉल्ट नहीं। गेर हाइड्रोलिक बधुं ज एंजीन पावरफुल कम्प्लीट एंजीन है। कोईपण प्रकारनो फॉल्ट तमने जोवा नहीं मळे। फूल जवाबदारी साथे गेरंटी साथे आ ट्रेक्टर वेचवानुं छे। बधुं ज ऑयल नवुं नाखेलुं छे एवुं आ ट्रेक्टरना मालिक जणावे छे। एक पण रूपियानो खर्च नहीं एम आ गेरंटी साथे आ ट्रेक्टरना मालिक जणावे छे। फूल जवाबदारी साथे आ ट्रेक्टर आपवानुं छे। आ ट्रेक्टर तमने रूबरू क्यां जोवा मळे तेनी बात करूँ तो आ ट्रेक्टर तमने रूबरू अमरेली जोवा मळशे। शैलेषभाई अने दक्कुभाई ने आ ट्रेक्टर वेचवानुं छे। शैलेषभाईनो नंबर 98 258 98 157। आ शैलेषभाईनो नंबर है। दक्कुभाईनो नंबर 70 166 87 403। आ दक्कुभाईनो नंबर है। तमे तेने फोन करीने वधु विगतो मेळवी शको छो। आ ट्रेक्टर विशेनी विगत, मोबाइल नंबर बधुं ज डिटेल आपणे आ विडियोना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पण आपेली छे, त्यांथी तमे मेळवी વધુ વિગતો મેળવી શકો છો। બાકી તમે વિડીયોની અંદર કન્ડિશન જોઈ રહ્યા છો, એકદમ સાચવેલું ટ્રેક્ટર છે। ફૂલ જવાબદારી સાથે આ ટ્રેક્ટર વેચવાનું છે।